एक दिन एक भैंस खेत में काम कर रही थी। किसान उसे डंडे से मारता और घास भी नहीं देता। भैंस हर रोज चुपचाप जुल्म सहती रही। एक रात चुपचाप वो गांव छोड़कर शहर आ गई। शहर में वो एक सब्जी की गाड़ी से टकरा गई। गाड़ी में टमाटर, पालक और बंद गोभी थी। भैंस सब खा गई। फिर वो इतनी मोटी हो गई कि लोग सेल्फी लेने लगे। एक बच्चा पास आकर बोला, तुम बहुत प्यारी हो। भैंस की आंख से एक आंसू निकल आया। फिर किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।